यदि आपके मोबाइल में बहुत कम आवाज़ आ रही है और आप किसी से फ़ोन पर बात करते हैं तो आपको कुछ भी सुनाई नहीं देता है और इसके अलावा दोस्तों आप गाने सुनते हैं तो आपको आवाज़ अच्छे से नहीं आती है, तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बता देता हूँ जिससे दोस्तों आपके फ़ोन में बहुत ही ज़बरदस्त आवाज़ आएगी और आपके फ़ोन में जब भी आप किसी से बात करेंगे तो ज़बरदस्त आवाज़ आपको सुनाई देगी। बिल्कुल क्लियर आवाज़ और बहुत ही तेज़ आवाज़ आपको सुनाई देगी। तो आपको करना क्या है, आपको दोस्तों कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी डाउनलोड नहीं करना है। बिना एप्लीकेशन डाउनलोड किए भी आप आवाज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो सिंपल सा काम है, मैं बहुत ही छोटी-छोटी वीडियो बनाता हूँ आप सबके लिए क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो मैं बनाता नहीं हूँ, बहुत कम समय में पूरी ट्रिक आपको समझा देता हूँ। तो ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप वॉल्यूम लिख दीजिएगा और यदि फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। आपको आपके फ़ोन की सेटिंग में जाना है, जैसे ये सेटिंग का एप्लीकेशन रहा, सेटिंग में जाओगे, यहाँ आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देना है। अब इस पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो आप देखिए पहले यहाँ पे वॉल्यूम के ऑप्शन पे आप क्लिक करना। इस पे क्लिक करोगे, अब दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पे 3 डॉट पे आपको क्लिक कर देना है और मीडिया वॉल्यूम लिमिट इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये ऑन है और यहाँ पे कस्टम वॉल्यूम लिमिट है। इसको दोस्तों यहाँ पे आप इस तरीके से फुल इंक्रीज़ कर दीजिएगा यहाँ पे। क्योंकि आपके फ़ोन में या तो ये माइनस में मिलती है दोस्तों या फिर यहाँ पे इस पॉइंट पे आकर के आपको दिखाई देती है। लेकिन आपको इसको इस तरीके से फुल इंक्रीज़ कर देना है, बैक में आना है। बैक में आओगे तो दोस्तों वापस बैक में आना है, यहाँ पे रिंगटोन का जो ऑप्शन है इसको भी आप यहाँ पे बढ़ा दीजिएगा और बैक में आने के बाद में फिर नीचे आएँगे तो यहाँ पर आप देखिए साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट्स ये ऑप्शन दिख रहा है, इस पे क्लिक कर देना। इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा इक्वलाइज़र का, तो इस पे यदि आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आप आवाज़ को बूस्ट कर सकते हैं, इनको बढ़ा करके और फिर बैक में आना, बैक में आने के बाद में एडप्ट साउंड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे क्लिक करना और दोस्तों आपके फ़ोन में यहाँ पे ये अंडर 30 इयर्स ओल्ड दिखेगा, तो आप इसको यहाँ पे 60 इयर्स कर देना और यहाँ पे ऐड पर्सनलाइज्ड साउंड प्रोफाइल इस पे क्लिक करके भी आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके यहाँ से कर सकते हैं। और आपको 60 कर देना है। इससे क्या होता है दोस्तों कि यदि आप 30 साल के हैं, तो 30 साल की आपकी एज है, तो उसके हिसाब से ही आपको सुनाई देगा, ठीक है? और 60 साल कर देंगे तो यहाँ पे आवाज़ बढ़ जाएगी क्योंकि दोस्तों जब आदमी बुजुर्ग हो जाता है, तो उसको कम सुनाई देता है। तो कम सुनाई देने के कारण दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ती है जब यदि हम यहाँ पे 60 इयर्स ओल्ड कर देते हैं तो। तो ये काम आप कर लीजिएगा और यहाँ पे एडप्ट साउंड फॉर इस पे तो आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे मीडिया एंड कॉल्स दोनों कर देना है, जिससे आप गाना सुनेंगे तब भी और कॉल्स पर भी आवाज़ इंक्रीज़ होगी। तो ये तरीका है, इन तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं और ये बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी डाउनलोड नहीं करना। तो ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, लेकिन वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।